खुद पर भरोसा करने का हुनर सीख लो, क्योंकि सहारे कितने भी अच्छे हो एक दिन छोड़ ही जाते हैं। झूठी शान के परिंदे ही अक्सर फड़फड़ाते हैं। बाज की उड़ान में कभी आवाज नहीं होती। बहुत आसान है किसी के बारे में गुफ्तगू करना, लेकिन बहुत मुश्किल है खुद को खुद से रूबरू करना। यदि जिंदगी में कभी बुरा वक्त नहीं आता तो अपनों में छुपे गैर और गैरों में छुपे अपनों का कभी हमें पता ही नहीं चलता। हारने से पहले हिम्मत से लड़ना, लेकिन लड़े बिना हिम्मत ना हारना। अरे ऐसे माहौल में दवा क्या और दुआ क्या, जहां कातिल खुद ही पूछे कि यहां हुआ क्या। लोगों से लड़ना छोड़ दो, क्योंकि इज्जत ऊपर वाला देता है, ये लोग नहीं। अरे आप सुजुकी स्विफ्ट भी ले सकते हो और लैम्बोर्गिनी भी। ये आपके नसीब पर नहीं, आपके फैसले पर निर्भर करता है। हमारा जमीर हमेशा सच्चाई की खुशबू से महकते रहना चाहिए, क्योंकि कागज के फूलों पर तितलियां नहीं बैठा करती। पेड़ के कटने का किस्सा ना होता अगर कुल्हाड़ी के पीछे लकड़ी का हिस्सा ना होता। उफ, ये अपने धोखा दे ही जाते। ये लोग जब हमें खोएंगे, यकीन मानो बहुत रोएंगे, बहुत रोएंगे। लोगों को तीर की तरह चुभती है बातें मेरी, शायद निशाना बहुत अच्छा है मेरा। अरे पत्थर नहीं हूं, मुझ में भी नमी है। दर्द बयां नहीं करता, बस इतनी सी कमी है, इतनी सी कमी है। अगर मरने के बाद भी जीना है तो एक काम जरूर करना, पढ़ने के लिए लिख जाना या लिखने लायक कुछ कर जाना।